नमस्कार। आज हम बनाने जा रहे हैं मिलेट्स चीला। इसके लिए हमें चाहिए मिलेट्स। मैंने यहाँ पे मिलेट्स को पहले ही भिगो के 4-5 घंटे भिगो के रखा, उसके बाद ग्राइंड कर लिया है। और हमें इसके लिए चाहिए बेसन, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज, जीरा, नमक और कोकोनट ऑयल। आप चाहो तो सरसों का तेल या फिर कोई और तेल, देसी घी वगैरह भी यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले हम मिलेट्स में, जो मैंने पहले ही भिगो के ग्राइंड करके रखा था, थोड़ा सा बेसन ऐड कर लेंगे। 2 चम्मच बेसन ऐड कर लिया है। इसके बाद स्वाद के अनुसार नमक, टमाटर, शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, प्याज, जीरा, आधा चम्मच हल्दी। अब हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद तवा गरम हो गया है। इस पे हम सबसे पहले ऑयल लगा देंगे। ऑयल लगाने के बाद जो हमने मटेरियल बनाया है उसको हम तवे पे फैला देंगे, थोड़ा पतला करके। गैस को थोड़ा स्लो ही रखेंगे। देखिए इसकी एक साइड पक गई है। अब हम इसे धीरे धीरे से उल्टा देंगे। इस साइड भी थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे।